चिंटू पापा के साथ दिल्ली जाता है, लेकिन जो मेट्रो से जाने वाला था उसी में एक आतंकवादी हमला कर देता है। चिंटू के पापा भी फाइट करने लगते हैं, पर उसी में से एक आतंकवादी चिंटू को उठाकर बाहर फेंक देते हैं। उसके बाद चिंटू के पापा बहुत गुस्से में होकर सब आतंकवादी को मार देते हैं, पर चिंटू ना होने के कारण अभी भी उदास थे और मेट्रो से कूद जाते हैं। पापा को चिंटू मिलता है कि नहीं, यह देखने से पहले अगर तुम्हें लगता है कि इस दुनिया में तुम्हें लाने वाले तुम्हारे माँ बाप है, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में आई लव माँ पापा लिख दें और नीचे चिंटू मिल जाता है।